जाओ, तुम इसे जल्दी से कचरे के डिब्बे में डाल के आना, ठीक है? जाओ, जल्दी आओ, चल जाओ, जल्दी आना। और जाओ, अरे जाओ, कचरे के डिब्बे में डाल के आना। फिर क्यों आ रहा है? फिर छोड़ दिया इसे। अब क्या करने आ रहे हो इधर फिर? अरे भाई, मैं ढक देता यार खाने को, इसकी क्या ज़रूरत है?